नजरिन इक्राम अम उर्दू टीचर में आपको खुश हमदीद कहते हैं आज की जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे उर्दू तनकीद के हवाले से इससे पहले हमने कदीम मगरबी तनकीद पे बात की थी फिर हमने जदीद जो मगरबी तनकीद है उस पर बात की थी अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखें तो आप बर करम उनको ज़रूर देखिएगा ताकि शुरू ही से आप जो तनकीद है इसको आप समझ सकें तो आज का जो हमारा मौसू है इसमें हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि उर्दू में तनकीद का आगाज़ कैसे हुआ और उर्दू तनकीद के इरता में आ, कौन से नुकादों ने या आ, कौन से तनकीद नगारों ने अपना किरदार अदा किया और कोशिश करेंगे कि जो अनासर खमसा हैं यानी उर्दू तनकीद के जो, जो पाँच नाम हैं जिन्होंने उर्दू तनकीद में अहम किरदार अदा किया उनको भी हम आ, सामने ला सकें उन पे भी हम मुख्तसर सी बात कर सकें सबसे पहली बात यह है कि तनकीद जैसा कि हम जानते हैं कि परखने को कहते हैं और तनकीद में आ, किसी फन पारे किसी शख्सियत या किसी भी चीज़ की अच्छाई और बुराई को सामने लाया जाता है वैसे नॉर्मली जब हम तनकीद के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं आम बोल चाल में तो ये किसी की बुराई बयान करने को कहते हैं जैसे हम कह रहे होते हैं कि आप मुझ पर तनकीद कर रहे हो या मुझ पर तनकीद मत करो इसका मतलब ये होता है कि किसी की बुराइयाँ सामने लाना किसी पर छीनी करना लेकिन अदबी अह में तनकीद जो है वो सिर्फ किसी की बुराइयाँ करना नहीं है या सिर्फ की सिर्फ किसी की खामियाँ सामने लाना नहीं है बल्कि तनकीद में अच्छाई भी सामने ला जा लाई जाती है और बुराई भी यानी अच्छे काम पर तारीफ़ की जाती है और अगर कोई ख़ामी हो तो वो सामने लाया जाता है जिसका फ़ायदा ये होता है कि वो शख़्स जो कोई ग़लती कर रहा है जिसमें कोई खामी है तो उसको पता चल जाता है कि मेरे फ़न में या मेरे शख्सियत में जो भी चीज़ है उसमें ये ख़ामी मौजूद है और उसको वो दूर कर देता है इसीलिए जो दानश्वर हैं वो कहते हैं कि किसी के फ़न पर तनकद न करना उसके साथ सबसे बड़ा जुल्म है क्योंकि अगर उसके फ़न पर तनकीद न की जाए तो उसे पता नहीं चलेगा कि मेरे फ़न में क्या ख़राबी है और मुझे आ, कौन सी खराबियों को दूर करना है और तनकीदी शौर इंसान के साथ हमेशा से रहा है आ, अगर तनकीदी शौर इंसान में न होता तो वो इस स्टेज पर ना पहुँच पाता जिस तरह आज कल हमने बहुत सी चीज़ों को बहुत बेहतर करके अपने लिए सहूलियत पैदा की है अब यही तनकीदी शूर है जिसके ज़रिए धीरे धीरे वक्त के साथ हम मुख्तफ़ चीज़ों में जो खामियाँ हैं उनको दूर करते गए करते गए और आज हम इर्ताई मराहल तय कर रहे हैं और काफ़ी हमने तरक्की की है अगर इंसान में तनकीदी शूर न होता तो वो उसी जगह होता जिस जगह वो पैदा किया गया था जिस तरह इंसान गारों में रहता था पत्थरों पर सोता था और पत्थरों पे बैठा करता था और अंधेरे में बैठा करता था तो ये तनकीदी शूर है जिससे इंसान धीरे धीरे ये समझना सीखा कि मैं इससे बेहतर कर सकता हूँ इससे बेहतर कर सकता हूँ तो एक चीज़ उसने बनाई फिर उसको तनकीदी शौर के ज़रिए उसको परखा कि इसमें क्या खामी है क्या ख़ूबी है परखने के बाद उसमें जो खामी थी उसको दूर कर दिया और इसी तरह ये मरहल ते होते गए और आज आप देखें कि हम तरक्की करते कहाँ पहुँच गए हैं मतलब यह है कि तनकीद जो है ये इंसानों के लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है और तनकीदी शूर ही आ, हमें मुख्तलिफ़ चीज़ों को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए आ, हमारी मदद करता है और यही वजह है जब हम अदब के मैदान में भी देखें तो तनकीद ही की वजह से जो बेहतरी आती जाती है और किसी भी फन पारे में जो खामियां होती हैं जो नकाइस होते हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाती हैं कहने का मतलब ये है कि हमारी ज़िंदगी के लिए अदब के लिए तनकद बेहद अहम है आगे बढ़ते हैं और ये देखने की कोशिश करते हैं कि उर्दू में तनकद नगारी का आगाज़ कैसे हुआ और इसमें किन शख्सियात ने अहम करदार अदा किया तो सबसे पहले जब हम तनकीद पे बात करें तो इस पे हम ये कह सकते हैं कि जब से पहली किताब मंजर आम पर आई उसी से तनकीद का आगाज़ हो गया क्योंकि आ, एक अदीब जब कुछ लिखता है कुछ तख्लीक करता है तो उसमें में ही आ, वो तनखीदी नज़रों से उसका मतलब करता है एक एक लफ्ज को वो देखता है एक जुमले को हर जुमले को वो देखता है या कोई शायर हो तो वो शेर जब कहता है तो एक एक चीज़ को वो परखता है उस पर तनकीद करता है जिस तरह रूमी के बारे में कहा जाता है कि वह सुबह के वक्त शेर लिखता था और सारा दिन उसका मुताल करता था उसका जो नोक पलक है उसकी दुरुस्तगी करने में सर्व करता था और उसका ख्याल था उसका कहना था आ, कि जिस तरह एक रिजनी होती है जो आ, अपने बच्चों पर ज़बान मार मार के उनको ख़ूबसूरत बना देती है इसी तरह एक कलमकार या एक फ़नकार या एक मुसनफ़ भी तनकीद के ज़रिए तनकीदी शौर के ज़रिए अपने अशार को अपनी तख्लीक को वो बार बार देखता है बार बार परखता है बार बार उसमें तब्दीली लाता है और इस तरीके से उसको ख़ूबसूरत बना देता है तो जो ही पहली के हम ये कह सकते हैं कि पहली किताब सामने आई तनकीद का आगाज़ हो गया लेकिन इसको जो है हम बायदा तनकीद नहीं कह सकते इससे तो हम ये नज़रिया तो ले सकते हैं कि जिस मुसन्फ़ ने पहला कित, पहली किताब लिखी उसी से तनकीद का आगाज़ हो गया उसने तनकीद के तनकदी शोर को इस्तेमाल किया जमलों के लिए या मिस्रों के लिए शायरी के लिए तो लेकिन बाकायदा तौर पर यानी उस फन पारे पर तनकीद अलग से किताब की सूरत में कब नजर आई आ, कब सामने आई ये असल तनकीद होती है और उसके बाद हम ये कह सकते हैं कि आ, पुराने ज़माने में जो मुशारे होते थे उन मुशाों की वजह से भी तनकीद का आगाज़ होता है उसमें होता यूँ था कि अक्सर जो शराय कराम होते थे वो एक दूसरे से अख्तिलाफ रखते थे और हर शार के अपने शागिद होते थे बड़ी तादाद में और जब मुशायरे होते थे तो तमाम जो शागिर्द होते हैं वो भी बैठे होते थे और शार् कराम अपना कलाम सुनाते थे और उस वक्त जो मुखालफ के शागिर्द होते थे वो बहुत ही गौर से जो शायर होता है मुखालफ शायर उसके शायद सुनते थे और जो ही उससे कोई ग़लती होती चाहे वो लफ्ज़ की ग़लती है चाहे वह वज़न की ग़लती है चाहे वह बहर की गलती है जो भी ग़लती है वो अगर सामने आ जाती तो ये जो मुखालिफ शागिर्द के जो मुखालिफ शायर के जो शागिर्द होते थे वो उस ग़लती को सामने लाते थे जाहिर है इसका मकसद तो असलाह नहीं होता था इसका मकसद वो जो मुखालिफ शायर है उसको नीचा दिखाना होता था लेकिन फिर भी आ, ये कम अज़ कम एक तनकीद होती थी इससे कम अज कम उस शायर को पता तो चल जाता था कि मैंने जो शेर कहे हैं उसमें ये गलती है उसमें वो ग़लती है तो जो हमारे महकिन है हमारे उदबा हैं वो कहते हैं कि ये भी आ, तनकीद का एक हिस्सा थे जिसको हम नक्श अवल हम कह सकते हैं आ, ये तहरीरी शिकल में तो नहीं थे किसी किताबी शिकल में तो नहीं थे लेकिन कम अज़ कम ज़बानी तनकीद होती थी यानी लोगों के लोग अपना जो तनकदी शूर है वो कम अज़ कम इस्तेमाल करते थे उसके बाद तकरीर की बारी आती है तकरीज यानी उस तहरीर को कहा जाता है जो किसी की किताब में उसकी तारीफ़ करते हुए उस किताब के शुरू में लिखी जाती है यानी जब भी कोई शख्स किताब लिखता है तो वो किताब लेके वो किसी बड़े मुसनफ़ के पास चला जाता है और उसके पास जाके उससे ये दरख्वास्त करता है कि आप ये किताब पढ़ने के बाद इस किताब के हवाले से इसका पेश लफ्स लिखें इसकी तकरीज़ लिखें तो वो बंदा आ, वो मुन्फ़ या जो बड़ी शख्सियत हैं वो किताब को पढ़ लेता किताब को पढ़ने के बाद आ, उसका पेश लफ्स या मुकदमा लिखता या तकरीज़ लिखता तो इसमें भी तनकीद होती थी लेकिन ये मुकम्मल तनकीद नहीं थी क्योंकि इसमें किसी की खामी बयान नहीं करते थे इसमें सिर्फ तारीफ होती थी लेकिन फिर भी तनकीद के लिए इस तकरीज़ की वजह से भी राह हमार रह, होने शुरू हुए इसके बाद तस्करी की बारी आती है यानी तस्करे ऐसी किताबों को कहा जाता है जिसमें शरा का मुख्तर अहवा लिखा जाता है यानी एक तस्करा निगार की कोशिश होती है कि जितने भी शुरा हैं मैं उनका मुख्तसर तस्करा करूँ मुख्तसर जिक्र करूँ कोई भी रहना चाहे तो ये तस्करे जो हैं ये भी तनकीद के नक्श अवल के तौर पर सामने आते हैं इसमें भी तनकीद देखने को मिलती है लेकिन इसकी खामी यह थी कि इसमें भी जिस तरह मैंने तकरीर के हवाले से बात की इसमें भी अक्सर तारीफ की जाती थी और दूसरी बात यह है कि इसमें पसंद व नापसंद की को भी देखा जाता था जिस तरह हम आ, मीर तकी मीर का एक तस्करा है आ, नुकात शुरा अगर हम उसका मुताल करें तो उसमें उसने बहुत से शुरा को नज़रअंदाज कर दिया है उनका ज़िक्र तक नहीं किया क्योंकि वो उनसे कम तर शायर थे और बाज़ों को वो शायर मानते ही नहीं थे जैसे नज़ीर अकबर आबादी को वो शायर ही नहीं मानते थे और उसका तस्करा ही नहीं किया और बहुत से और शरा थे जिनको वो शायर नहीं मानते थे इसलिए इसमें भी जानबदारी पाई जाती है ये भी मुकम्मल तनकीद तो नहीं है लेकिन इसमें भी तनकीद के नक्श अवल मिलते हैं आ... तनकीद के जो जो बुनियाद हैं बुनियादी चीज़ें हैं वो इसमें मिलती हैं लेकिन ये हम नहीं कह सकते कि के मुकम्मल तनकीद है। इससे हम अधूरी तनकीद ही कह सकते हैं इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें बाकायदा तनकीद का आगाज़ जो है महकिन के मुताबिक वो अल्ताफ़ हसैन हाली से शुरू होता है और उन्होंने एक किताब लिखी थी मुकदमा शेर शायरी के नाम से तो ये अठारह सौ तिरानवे में ये किताब सामने आई थी इसे तनकीद का बाकायदा आगाज़ कहा जाता है नुक़ः आगाज़ कहा जाता है